क्या आप जानते हैं, अटलांटिक महासागर में एक ऐसी जगह है जिसे सरगासो सी कहते हैं। ये दुनिया का इकलौता समुद्र है जिसकी कोई तटरेखा नहीं है। ये समुद्र चारों तरफ से पानी से ही घिरा हुआ है, ना कोई देश, ना कोई किनारा। और हैरानी की बात यह है कि यहाँ पानी एकदम शांत रहता है। इसलिए पुराने जमाने में नाविकों की नावें यहाँ फंस जाती थीं और महीनों तक हिल भी नहीं पाती थीं। कुछ लोग तो इसे समुद्र का भूतिया इलाका भी कहते हैं। क्या आप इसके बारे में पहले से जानते थे?